नमस्कार। शिवोक्ति 2। कर्मणा बद्धते जीव विद्या तो प्रमुच्यते। मनुष्य यदि ज्ञान वर्जित रूप में काम करता जाएगा तो वह कर्म बंधन में बद्ध होकर अंत में जड़त्व को ही प्राप्त करेगा। मनुष्य जहाँ केवल यंत्र के समान कार्य करता रहता है और उस यांत्रिकता के साथ प्रज्ञा का कोई संबंध नहीं रखता, वहाँ हमें यह समझ लेना होगा कि यांत्रिकता मात्र जड़ शक्ति की ही अभिस्फूर्ति है। तुमने अनेकों कहते सुना हुआ होगा, काम करते चलो, काम करते चलो। अवश्य ही कार्य करोगे, किंतु प्रज्ञा वर्जित रूप से नहीं करोगे। एक यंत्र जब कार्य करता है तब उस कर्म के साथ जो अन्वित रहती है वह एक बुद्धिदीप्त सत्ता है। यदि यंत्र को स्वाधीन रूप से काम करने दिया जाए तो विपर्य अनिवार्य है। इसीलिए कहा जाता है विद्या तु प्रमुच्यते। मैंने बुद्धि की मुक्ति नव्य मानवतावाद पुस्तक में कहा है कि अच्छी तरह पढ़ो लिखो, अच्छी तरह से ज्ञान चर्चा करो और विचारशील मनन के द्वारा जो ग्रहण योग्य है उसे ग्रहण करो। साधारण मनुष्य का स्वभाव है कि वह मन के दो विशेष गुणों चिंतन करना और स्मरण रखना को पूरी तरह से काम में नहीं लगाता या लगाना ही नहीं चाहता। प्रत्यक्ष, अनुमान एवं आगम प्रमाणों के मध्य मनुष्य अनुमान प्रमाण को सबसे दूर रखता है। उसका दैनंदिन कारोबार प्रत्यक्ष तथा आगम को लेकर है। चिंतन और स्मरण को चर्चा की वस्तु के रूप में न रख बहुत बार वह प्रत्यक्ष से भी आगमन को बहुत अधिक महत्व देता है। आगमिक प्रमाण के दबाव में, यहाँ आगमिक प्रमाण का मतलब होता है धार्मिक ग्रंथ। आगमिक प्रमाण के दबाव में कभी कभी वह अयौक्तिक रूप से भी प्रत्यक्ष प्रमाण को अस्वीकार कर देता है। प्रत्यक्ष प्रमाण में त्रुटि नहीं है, ऐसी बात मैं नहीं कह रहा हूँ और न ही कोई इस तरह कहेगा, किंतु साधारण स्तर पर प्रत्यक्ष प्रमाण की जो भी बहुजन स्वीकृत त्रुटि है उसे भी वह कभी कभी आगम के दबाव के कारण नष्ट कर बैठता है। किसी ने मंत्र बल के द्वारा चांद को टुकड़े टुकड़े कर दिया था। किसी ने चांद के शरीर पर काला दाग लगा दिया था, जिसके कारण चांद पर काला दाग है। या चांद की गोद में एक शशक बैठा है, जिसकी वजह से ही चांद का नाम शशांक है। इन कथाओं को जिसने आगमिक सत्य के रूप में ग्रहण किया उसने चाक्षुषी नाड़ी को भी अमान्य करके इन समस्त आगमिक त्रुटिपूर्ण कथाओं के पक्ष में प्रचार किया, जिसके फलस्वरूप ही लोग अंधविश्वास कुसंस्कार के वशीभूत हो गए। इस प्रकार से डॉगमा के वशीभूत होकर मनुष्य चाहे जानबूझकर या अनजाने ही अपने आप को असत्य के पंख में निमज्जित कर देता है। साथ ही मनुष्य के ज्ञानात्मक प्रसार और ज्ञान ऐष्णा को भी नष्ट कर देता है। इस आगमिक प्रमाण का प्रभाव सबसे अधिक उन लोगों पर है जो पढ़ना लिखना नहीं चाहते, अपनी विचारशीलता को नहीं बढ़ाना चाहते हैं। वे अपनी चिंतन तथा स्मरण शक्तियों को लोहे के संदूक में बंद रखकर उसमें ताला लगा देते हैं।
पहले ही कहा जा चुका है कि आगमिक प्रमाण को मानना ठीक बात है, किंतु इस आपेक्षिक जगत में किसी भी बात को अपौरुषेय वचन कहकर दिखावा करना उचित नहीं है। इसके अतिरिक्त आगमिक प्रमाण की और भी बहुत त्रुटि हैं। जिस उत्स को आगमिक प्रमाण कहकर माना गया उसमें अज्ञता प्रसूत त्रुटि या काल बाधित त्रुटि के अतिरिक्त मानवेतर वृत्ति का प्राखर्य भी हो सकता है। एक असाधु यदि एक यज्ञगोष्ठी के ऊपर प्रभाव विस्तारित करता है, जिसके फलस्वरूप यदि वह जनगोष्ठी उस व्यक्ति को आगम प्रमाण कहकर मान ले, तो उस अवस्था में वह व्यक्ति स्वेच्छाचार मूलक त्रुटिपूर्ण मानसिकता को साथ ही अनान्य क्षतिकारक वृत्तियों को गोष्ठी पर थोप कर उसकी बहुत बड़ी क्षति करता है। वह निरीह विश्वासीय व्यक्तियों को काल चक्र से दलित मथित पीस करके अंधकार के अतल गहर में निमज्जित करा सकता है। व्यक्तिगत ख्याल के आधार पर रचित बुद्धि के समर्थन वर्जित अंधविश्वास कुसंस्कार डगमा को अथवा रंगीन कल्पनाओं के रंग बिरंगे फानुसों को एक प्रकृष्ट मतवाद कहकर पृथ्वी के करोड़ों मनुष्य के कंधों पर डालकर मनुष्यता के समस्त मूल्यबोध को अस्वीकार किया जा सकता है। प्रज्ञावर्जित जड़ जो मनुष्य का दास मात्र है, उसे ही मनुष्य का उपास्य देवता मानना मनुष्य की मानवीय संपदा को, चिन्मय संपत्ति को नष्ट करके व्यक्ति और समष्टि की दीर्घ काल के लिए हाहाकार के घूर्णावर्त में निक्षिप्त करना है। इस प्रकार के आगमिक तत्व के बुद्धिवर्जित धारकों, वाहकों और परिपोषकों के संबंध में शिव ने मनुष्य को सतर्क करके कहा है कि ये जागतिक क्षेत्र में मनुष्य का सर्वस्व अंत तो करता ही है, आत्मिक क्षेत्र में भी मनुष्य को हताशा के अंधकार में निक्षिप्त करता है। मनुष्य के मनोजगत में भयानक प्रकार की व्याधि की सृष्टि करते हैं। मनुष्य के संपूर्ण अस्तित्व को ही ये व्यथा से जर्जर कर देते हैं। कठोर भाषा में इन निंदा करते हुए शिव ने कहा, ये लोग व्यामोह कारक है। मैं इनका तो कार्य है मनुष्य के मन में व्याधियों की सृष्टि कर उसे कराल काल की कुहेलिका में ढकेल देना। धन्यवाद, नमस्कार।